इस चैनल पर जो सूचनाएं प्रेषित की जा रही है वह आयुर्वेदिक आदि की पुस्तकों व प्रचलित मान्यताओं पर आधारित है। इनको उपयोग में लाने से पहले उचित वैद्य आदि से परामर्श करके प्रयोग में लाना चाहिए। इसकी कोई जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। प्रस्तुतकर्ता डॉक्टर भानु प्रताप तिवारी BAMS। वक्ष रोग पार्ट 2 खांसी में प्रयोग हेतु कुछ आयुर्वेदिक चिकित्सा योग। नंबर 1 आंवला, हरड़, बहेड़ा, गुडूची, चित्रक, रासना, विडंग, सोंठ, मरीच तथा पिप्पली इनके संभाग मिलाकर चूर्ण बना लें। 2 से 4 ग्राम चूर्ण में मिश्री मिलाकर सेवन करने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 2 5 मिलीलीटर गुड़हल के मूल स्वरस का दिन में 4 बार सेवन करने से खांसी तथा जुकाम में लाभ मिलता है। नंबर 3 जीरे का 10 से 20 मिली फांट बनाकर पीने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 4 जैतून के तेल को छाती पर मलने से सर्दी, खांसी तथा अन्य कफज विकारों का शमन होता है। नंबर 5 2 से 4 ग्राम तालोशपत्र चूर्ण को गुनगुने जल के साथ सेवन कराने से कुक्कुर खांसी में लाभ होता है। नंबर 6 तिल के 30 से 40 मिली काढ़े में 2 चम्मच शक्कर डालकर पीने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 7 तीखुर आदि द्रव्यों से निर्मित कंटकारी अवलेह आयुर्वेदिक औषधि का 2 से 3 ग्राम मात्रा में सेवन करने से गुल्म, हृदय रोग, अर्श, श्वास तथा खांसी में लाभ होता है। नंबर 8 तुलसी पत्र 10 तथा वासा के पीले रंग के 3 पत्र, काली मिर्च 1 तथा अदरक, मटर के 4 से 6 दानों के बराबर, गिलोयकांड का 6 इंच लंबा टुकड़ा, सब चीजों को कूटकर 1 गिलास जल में पकाएं। आधा शेष रहने पर 10 से 15 ग्राम गुड़ मिलाकर 3 खुराक बना लें। 4-4 घंटे के अंतर से सेवन करने से पुरानी खांसी में लाभ होता है। नंबर 9 फूहर के 2 पत्तों को आग पर गर्म करके मसलकर रस निकालकर थोड़ा सा नमक मिलाकर पीने से खांसी में आराम होता है। नंबर 10 त्रिधारा के रस में अड़ूसे के 10 से 20 पत्तों को पीसकर छोटी छोटी गोलियां बनाकर 1 से 2 गोली दिन में 2-3 बार चूसने से खांसी मिटती है। नंबर 11 250 मिलीग्राम मूलचूर्ण में 250 ग्राम वचाचूर्ण तथा 1 ग्राम मुलेठी चूर्ण मिलाकर शहद के साथ खाने से कुक्कुर खांसी में अत्यंत लाभ होता है। नंबर 12 1 ग्राम दम्बेल मूलचूर्ण का सेवन करने से जीर्ण श्वासनलिकाशोथ तथा कुक्कर खांसी की प्रारंभिक अवस्था में लाभ होता है। नंबर 13 आधा चम्मच दालचीनी चूर्ण को 2 चम्मच मधु के साथ सुबह शाम सेवन करने से खांसी में आराम मिलता है।